जंगल में होली का त्योहार आने वाला था। सब पक्षी बहुत खुश थे। मुस्कान और बिमल एक पेड़ पर बैठे हुए थे। मुस्कान बिमल से कहती है, बिमल भैया, इस बार हम अपने घरों को अच्छे से सजाएंगे और होली पर खूब रंग गुलाल खेलेंगे। मुस्कान, मैं ऐसा करता हूँ कि सबके घरों को अच्छे और सुंदर फूलों से सजा देता हूँ और तुम विकास को लेकर दूसरे जंगल से रंग ले आओ। मैं ऐसा ही करती हूँ, लेकिन तुम घर अच्छे से सजा लेना। मुस्कान, तुम जाओ, मैं अपना काम अच्छे से कर लूँगा। उसी जंगल में एक खुशबू कोई रहती थी। वह हर शाम में परफ्यूम डालती रहती थी, जिसके कारण उसके पास हमेशा खुशबू आती रहती थी। इसीलिए जंगल के सभी पंछियों ने उसका नाम खुशबू रख दिया था और वह अपने आप को बहुत होशियार समझती थी। अरुण कौवा, जो कि उसका पति था, वो तो था ही चोर, इसीलिए काम भी उसके बुरे थे। वो ऐसे बैठे हुए थे कि वह मुस्कान और विकास आ जाते हैं। खुशबू, तुम्हें नहीं पता कि कल होली है और सब पंछी होली को लेकर तैयारी कर रहे हैं। चलो हम होली के लिए रंग ले आते हैं। तुम नहीं चलोगे हमारे साथ? विकास, तुम्हें अच्छी तरह पता है मैं इस जंगल में सबसे अच्छी कोई हूँ। कोई पक्षी मेरे जैसा सुंदर और खुशबूदार नहीं है। जाओ तुम ही खेलो होली, हमें नहीं खेलना होली तुम्हारे साथ होली। खुशबू, होली साल में एक बार आती है। सब मिलकर गुलाल उड़ाएंगे, मिठाइयाँ खाएंगे और मज़े करेंगे। मुस्कान, विकास, तुम जाओ, जो करना है करो, हम नहीं खेलेंगे होली तुम्हारे साथ। और फिर मुस्कान और बिमल वहाँ से चले जाते हैं। बड़े आए रंग खेलने वाले। मैं तो कल पहाड़ों पर छिप जाऊंगी। ऐसा ना हो कि कहीं पंछी मुझ पर रंग डाल दें और मेरे सारे पंख रंग दें। मुस्कान और विकास बहुत तेज उड़ रहे थे। वो नदी के ऊपर से गुजर रहे थे। जंगल सजा हुआ था, हर तरफ होली की तैयारी थी। मुस्कान और विकास दूसरे जंगल पहुंच जाते हैं। वो सीधे रंगों की दुकान पर जाते हैं। भाई साहब, हम पहाड़ों वाले जंगल से आए हैं, हमें कुछ गुलाल, पिचकारियाँ और रंग दे दो। हाँ हाँ, क्यों नहीं, अभी देता हूँ। आज होली की खुशी में सब दाम कम कर दिए हैं। वो दोनों वहाँ से होली खेलने के लिए होली का सारा सामान लेकर वापस अपने जंगल आ जाते हैं। अरे वाह बिमल, तुमने तो हमारे घरों को कितना सुंदर सजा दिया है। बिमल, हम भी पक्के रंग लेकर आए हैं, कल बहुत मज़ा आने वाला है। मुस्कान, क्या खुशबू और अरुण नहीं गए थे तुम्हारे साथ? हम गए उनके पास, लेकिन वो तो हमेशा अपने आप को सुंदर ही सुंदर कहती रहती है। वो कह रही थी कि वो नहीं खेलेगी होली क्योंकि उसकी सुंदरता खराब हो जाएगी रंगों से। इस बार मैं तो जरूर रंगूंगा खुशबू को रंगों से। काली खुशबू पर लाल रंग बहुत जचने वाला है। लेकिन ध्यान से, कहीं गले ही ना पड़ जाए खुशबू तुम्हारे। फिर शाम हो जाती है और फिर वो सब अपने अपने घर को चले जाते हैं। मम्मा मम्मा, क्या रंग ले आई हैं? बेटा, सब ले आए हैं रंग, अबीर, गुलाल, पिचकारियाँ भी। अब तुम जल्दी से सो जाओ, फिर सुबह सूरज निकलने से पहले ही उठ जाओगे। और फिर रात हो जाती है और मम्मा बेटा सो जाते हैं। विमल, जल्दी उठो, चलो मुस्कान की तरफ चलते हैं और अपने अपने रंग लेकर नदी की तरफ चलते हैं। विकास, सच कहूँ तो आज रात मुझे नींद ही नहीं आई। हम तो सारी रात होली की खुशी में जागते रहे। और फिर वो दोनों चिड़िया की तरफ चले जाते हैं। वो माँ बेटा घर के बाहर ही बैठे उनका इंतज़ार कर रहे थे। मैं तो सुबह से ही यहाँ बैठी हूँ। पिंटू तो सारी रात सो ही नहीं पाया, इतना खुश था कि सारी रात बार बार चांद की तरफ देखे जा रहा था कि कब सुबह हो और कब हम मनाएं होली। और फिर वो सब मैदान की तरफ चले जाते हैं। वहाँ एक बड़ा सा झूला भी था। सब पंछी एक दूसरे पर रंग डालते हैं, कोई पिचकारी से तो कोई हाथ से। सब बहुत खुश थे। पिंटू, जरा भाग कर आओ, देखो मैंने बिमल को पकड़ लिया, इसके ऊपर पक्का वाला रंग लगाते हैं। और फिर सब मिलकर बिमल को रंग लगाते हैं। बिमल को तो ऐसे रंग देते हैं जैसे बिमल हो ये लाल रंग का।